Am I audible, Prashant sir? You're audible. Yeah, okay. So sir, we start the program. Please. Very, very good afternoon to all of you. And on the behalf of the RVS KVV University and the NAHE project, welcome our today's guest speaker and all the participants. And before starting the today's lecture, I would like to give a brief introduction about our guest speaker, Prashant Lingam sir. And is the second lecture of Prashant sir. So with us, so the brief introduction about sir, I tell you just a brief introduction. Prashant ji is a social entrepreneur from Hyderabad with nearby 20 years of experience in social business, and he co-founded his social enterprise Bamboo House India in 2006 with a focus on supporting the rural and tribal bamboo livelihoods, and still date has constructed 170 low cost bamboo houses. Through his entrepreneurial innovation at Bamboo House India, he has developed the recycled plastic shelter also, and he also developed low cost shelter solution using agriculture waste like paddy straw and coin. And his innovative social business model have been classroom studies with University of Harvard, Colin Kellogg, and he has also received an invitation from the government of Kenya for his work, and he has been named among the world's 100 entrepreneurs. And he is a renowned speaker on the national and international platform and a TEDx speaker. And his professional recognition include the Green Entrepreneur of the Year Award, Pride of the Telangana Award, Social Entrepreneur of the Year Award, and many more. And he has received invitation from the government of United States for his work, and is currently co-authoring the biography Exploring the Higher Studies. And after this short is brief introduction about the Lingam sir, I request to Lingam sir to please share your knowledge with us. And thank you sir. Sir, thank Prashant you, thank sir. You. Yeah, thank you. Thank you very much. Good afternoon, everybody. I'm Prashant from Hyderabad. I'm the co-founder of a social enterprise named Bamboo House India. So I'm leaving the URL of my organization for you to go through. I'm just leaving it on in the text box, the chat box you can see, and you can learn a little bit about my work also in another URL I'm sharing. Okay, so I've been working in bamboo since 2006. So it's almost 15, 16 years I'm working in bamboo. So today's topic, I wanted to share some of my learnings and experiences on working with bamboo poles. So building enterprise models, creating startups, you know, and the business side of bamboo poles, which generally is quite neglected basically. We work on all the aspects of bamboo, but there is a huge market potential for startups to find a space in bamboo pole based activity, because it would not require much of technicalities, because generally if we are working with bamboo, it asks us lots of domain knowledge, but ye thoda easy hota hai, generally it's very easy. So I'll mix Hindi and English. Whoever wants me to you know, stay either in Hindi or English, please let me know, because I'm not much aware about the audience. नए स्टार्टअप्स होते हैं जो बैम्बू में स्टार्ट करना चाहते हैं, उनके लिए बेस्ट होगा दे स्टार्ट विद बैम्बू पोल्स, यानी कि उसके बारे में थोड़ा जान लें और उससे बिजनेस वो लोग थोड़ा खड़ा कर लें, उसके बाद दे कैन गो फॉर स्ट्रक्चर्स और अदर प्रोडक्ट्स विच आर देयर इन बैम्बू. तो द रीजन बीइंग, हर शहर में बैम्बू बहुत ईजिली मिलता है, बट ट्रीटेड, सीजनड एंड प्रोसेस्ड करेक्ट स्पीशीज वाला बैम्बू नहीं मिलता है जनरली. इट्स वेरी डिफिकल्ट टू सोर्स. तो
अगर वो कोई एक्टिविटी लेता है, फॉर एग्जांपल आई एम इन हैदराबाद, तो यहाँ पे किसी के पास भी ट्रीटेड सीजन कट टू साइज स्ट्रेट लाइन बैम्बू नहीं मिलता है. हमें भी चाहिए तो वी हैव टू गेट फ्रॉम आइदर नॉर्थ ईस्ट और सम फॉरेस्ट एरियाज. तो ये एक स्पेस है, अगर कोई भी स्टार्टअप हो या आप किसी को सजेस्ट करना चाहते हैं कि किस में काम करें. थोड़ी जगह में है, फॉर एग्जांपल गुजरात में एक है जो यू नो सिर्फ ट्रीटेड बैम्बू पोल्स का काम करते हैं, सप्लाई भी करते हैं वो, पर सारे एरियाज में नहीं है वो. तो देर आर सर्टन स्पीशीज विच आर एक्सट्रीमली यूजफुल एंड वॉन्टेड बाई आर्किटेक्ट्स, इंटीरियर डिजाइनर्स और बैम्बू एंथुजियास्ट, जो भी बैम्बू के साथ काम करना चाहते हैं. तो उनके लिए देर आर सर्टन स्पीशीज कॉल्ड स्ट्रिक्टस हो गया है, डेंड्रोकैलामस स्ट्रिक्टस बोलते हैं, फिर स्टॉक्साई होता है, बैम्बूसा बाल्कोवा होता है, नेक्स्ट इज अरुंडिनेशिया. दीज फोर फाइव स्पीशीज आर वेरी सॉलिड इन नेचर, डायमीटर इज लार्ज, 3 to 4.5 इंच के बीच में डायमीटर आता है, सॉलिड रहता है और स्ट्रक्चरल यूज में होता है. अगर आपके एरिया में कोई स्ट्रक्चर बनाना चाहता है तो यू कैन ऑलवेज यू नो सजेस्ट दिस स्पीशीज एंड सप्लाई दिस पोल्स ऑल्सो. तो इसमें चैलेंज क्या होता है, सबसे पहले कि आपको स्पीशीज पता होना चाहिए कि कौन सा स्पीशीज है जो मैं कर पाऊंगा. तो उसके लिए थोड़ा आप लेगवर्क करेंगे, यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड व्हाट इज द बेस्ट स्पीशीज यूनिवर्सली स्पीशीज. और दूसरा प्रॉब्लम क्या होता है, बैम्बू हैज अ टेंडेंसी टू स्प्लिट. तो अगर आप जिसका वॉल थिकनेस ज्यादा हुआ, फॉर एग्जांपल आपने स्ट्रिक्टस लिया या स्टॉक्साई लिया जिसका वॉल थिकनेस ज्यादा है, तो स्प्लिटिंग नहीं होगा. तो आपके लिए इसके लिए ज्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं चाहिए. तो आपको ज्यादा से ज्यादा अगर आप अनट्रीटेड पोल्स मंगा रहे हैं फॉरेस्ट से या जो भी आपका बैक एंड फार्म का सप्लायर है, उससे अगर आप अनट्रीटेड भी मंगा सकते हैं या ट्रीटेड भी मंगा सकते हैं. तो एज अगर कोई भी स्टार्टअप है या एंटरप्राइज है उसके पास जगह है, उसको एक होता है मैनुअल ट्रीटमेंट टैंक, जो आपका ज्यादा से ज्यादा 50,000-1,00,000 रुपए में एक नॉर्मल वाटर टैंक बन जाएगा, जिसमें आप पानी में बोरिक बोरेक्स डाल के ट्रीट कर सकते हैं. और दूसरा आपको ज्यादा से एक यू कैन से 1,000 square feet ऑफ शेड इज ऑल्सो इनफ. 1,000-1,500 square feet का शेड हो गया और आपका ट्रीटमेंट प्लांट हो गया, तो आपका अच्छा खासा यू कैन स्टॉक योर पोल्स. अगर आपका बैक एंड फार्मर है कोई, जो भी सप्लाई पॉइंट है, वो बोलता है मैं ट्रीट करके देने के लिए तैयार हूँ, और भी अच्छा है, आपको ट्रीटमेंट टैंक बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी. तो एट लोकेशंस आपको विद ट्रीटमेंट मिल जाएगा सप्लाई, एट टाइम्स विदाउट ट्रीटमेंट मिल जाएगा आपको. तो इसमें मीन्स अगर आपको कट टू साइज मिलता है, क्योंकि देखिए बैम्बू इज ऑलवेज नो 20 feet, 25 feet, 30 feet, उतना लंबा मिलता है, पर उतना लंबा यूसेज नहीं होगा आपको. मीन्स आपका ट्रांसपोर्टेशन में भी दिक्कत होगा. ट्रांसपोर्टेशन ज़्यादा से ज़्यादा आप 17, 18, 15 तक इजीली मंगा सकते हैं. तो आपको एक दो बार ट्रायल एंड एरर करना पड़ेगा कि कितना लेंथ मेरे लिए यूजफुल है. अगर लार्ज डायमीटर बैम्बू है से बाल्कोवा और समथिंग कॉल्ड अरुंडिनेशिया, आपको 15 फीट तक मिल जाएगा. पर आपको सीधा चाहिए तो 10 से 12 feet में सीधा मिलेगा, थोड़ा तो टेपरिंग होता है बैम्बू हमेशा. तो यू कैन ब्रिंग स्ट्रेट पोल्स, क्योंकि आप देखिए स्ट्रेट पोल मंगाएंगे तो आपका सबसे बड़ा फायदा क्या होगा, लॉजिस्टिक्स में यू विल हैव लॉट ऑफ एडवांटेज इन लॉजिस्टिक्स, बिकॉज यू आर नॉट अननेसेसरली पेइंग फॉर द ट्रांसपोर्ट पार्ट. क्योंकि जहाँ पे पोल ज़्यादा बेंड होता है या टेपरिंग होता है, तो गाड़ी में माल कम लोड होता है. सो मीन दैट इज अननेसेसरी फॉर यू. बेटर इज यू टॉक टू योर सप्लायर एंड टेल हिम चाहिए तो आप 2 रुपए ज्यादा ले लो, पर सीधा माल भेजो मेरे को, ताकि आपको एक गाड़ी में ज्यादा पोल्स आए आपको. अदरवाइज देखिए अगर पोल्स में काफी बेंड हैं तो आपको सिर्फ 250-300 पोल्स आएंगे, अगर सीधे हैं सबको तो आपको 500-600 आ सकते हैं. सो यू हैव टू टेक अ कॉल. कभी कभी होता है कि इंटीरियर डिजाइनिंग में बेंड पोल्स भी होते हैं, यूज होता है, बट माई पर्सनल जो मैं करता हूँ जनरली, मैं वहीं पे काट के वहीं पे फेंक देता हूँ. मैं बोलता हूँ आप ही रख लो, वो बेंड मुझे नहीं चाहिए. मीन्स आई पे फॉर द होल पोल. मैं 15 feet का पैसा देके सिर्फ 12 feet लेता हूँ, क्योंकि वो भी बोलता है मेरे को जरूरी नहीं है. तो मैंने तो हम बोलते हैं आप काट के आप रख लो, मेरे को मत भेजो, क्योंकि मेरा भाड़ा ज़्यादा हो जाता है उसकी वजह से. तो कम्फर्टेबल स्टैक हो जाता है और मैं ट्रीट करके मंगाते हैं हम लोग, जब हम लोग यूज़ करते हैं, क्योंकि हम वापस वो ट्रीटमेंट के इश्यूज में पड़ना नहीं चाहते हैं. तो हम हमारा फैसिलिटी है आज के दिन में, जहाँ पे हम लोग ट्रीट करके कट टू साइज बोलते हैं,
यानी कि स्पीशीज वाइज होता है, कोई स्पीशीज हम लोग सिर्फ 10 फीट का मंगाते हैं क्योंकि हमें मालूम है 10 के आगे बेंड हो जाएगा, थोड़ा 12 मंगाते हैं, थोड़ा 15 मंगाते हैं, तो लेंथ डिपेंड्स ऑन योर स्पीशीज ऑल्सो। ये नहीं कि सारा ही 15 मंगा दिया, नहीं होता है। सो वी नो, सो डिपेंडिंग ऑन आर नॉलेज ऑफ स्पीशीज वी टेक अ चांस। इसका मतलब ये नहीं कि सारे के सारे सीधे आते हैं, ऐसा होता नहीं है बैम्बू में कभी। तो दैट्स अ चांस, यानी कि देखिए अभी देखिए मैं एक एग्जांपल बताता हूँ। मैंने पिछले हफ्ते करीब 400 पोल, 450 पोल मंगाए थे बिल्कुल सीधा, बट कम से कम उसमें 60-70 पोल बेंड है। सो फार्मर भी कुछ नहीं कर सकता ना, जो आता है वही देता है। सो वो 60-70 पोल्स यानी कि मुझे कहीं और इस्तेमाल करना पड़ेगा, क्योंकि जिस एप्लीकेशन के लिए मैं मंगाया था मैं उसमें नहीं इस्तेमाल कर सकता हूँ वो। यानी कि 10-20% तो हमेशा वेरिएशन रहता है, तो वो तो लॉस उठा के चलना पड़ता है। तो सारा जब 8 फीट, 10 फीट, 12 फीट होता है तो प्लानिंग में बहुत ईजी हो जाता है। सो दैट इज वन। सो देर आर सर्टेन स्पीशीज विच आर एक्सट्रीमली स्ट्रेट, यू गेट इन नॉर्थ ईस्ट त्रिपुरा, आप उधर जाएंगे तो वहाँ पे होगा, बट उसमें प्रॉब्लम क्या होगा, तो स्प्लिटिंग के चांसेस भी ज़्यादा होंगे। तो आपके स्प्लिटिंग के चांसेस ज़्यादा होते हैं, और फॉर एग्जांपल आपने बैम्बूसा बालकोवा मंगाया असम से, तो असम का टेम्परेचर अलग है और जहाँ पे आप रहेंगे शायद टेम्परेचर उसका अलग होगा, तो उसके स्प्लिटिंग के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं, तो फटने लगता है वो। बिकॉज एज वी ऑल नो बैम्बू ट्रैप्स बोथ एयर एंड मॉइस्चर टुगेदर बिटवीन द इंटरनोड्स, सो देर इज एन इंटरनोडल स्प्लिट और एक क्रैक, बट दैट डजंट मीन स्ट्रेंथ इज लॉस्ट। स्ट्रेंथ में कोई लॉस नहीं होता है उसका, इट इज ओनली, यस प्लीज, समबडी हैज अ क्वेश्चन, ओके आई विल कंटिन्यू। सो तो आपका जो रिक्वायरमेंट होगा, जो यूज होगा, उसके हिसाब से भी आपको मंगाना पड़ेगा। देखिए अगर मैं घर बना रहा हूँ तो पहले ही मुझे घर का डिज़ाइन पता होना चाहिए कि मैं जो पोल मंगाऊंगा, जो बांस मंगाऊंगा, मैं वह कहाँ पे यूज़ करूंगा, एज ए कॉलम यूज़ करूंगा, एज ए बीम यूज़ करूंगा, या तो ट्रस या परलिन। अगर मैं फर्नीचर बना रहा हूँ तो उसके हिसाब से हम लोग इंटरनली बॉटम 10 फीट बोलते हैं हम लोग फार्मर को, यानी कि बॉटम का 10 फीट या 12 फीट भेजो बस, क्योंकि वो सबसे सॉलिड होता है, उसका वॉल थिकनेस ज़्यादा होता है, उसमें स्प्लिट आएगा पर क्रैक नहीं आएगा। देर इज अ डिफरेंट बिटवीन स्प्लिट एंड ए क्रैक ऑल्सो। स्प्लिट यानी कि थिन लाइन्स आते हैं, दैट इज ओके। क्रैक मतलब यानी कि इट्स अ मेजर क्रैक, यानी कि डीप क्रैक होता है। तो बॉटम 10 फीट लेते हैं, और कभी हम लोग छत्तीसगढ़ से लेते हैं क्योंकि बहुत ही सॉलिड होता है, टेम्परेचर ऑफ छत्तीसगढ़ एंड हैदराबाद इज ऑलमोस्ट सेम। कभी महाराष्ट्र से ले लिया, चंद्रपुर से, वो बहुत ही सॉलिड बैम्बू होता है पर बेंड भी ज़्यादा होता है उसमें। So having a knowledge on the regions and what grows there is very important. So अगर ये सब आपका treat होके या आपने treat करके रखा, उसको जो processing और जो value addition बोलते हैं, बहुत अच्छा value addition होता है। देखिए आपको शायद पीछे से maybe untreated bamboo you might get for say 70-80 rupees per 10-12 feet pole. अगर आपको 50-60 रुपए में, 70-80 में भी आ गया विद ट्रांसपोर्ट, जैसे ही आप उसको वैल्यू ऐड करते हैं कम से कम उसका 300-400 रुपए बढ़ जाता है। क्योंकि नोवेयर इन द सिटी एनी आर्किटेक्ट और इंटीरियर डिजाइनर और बिल्डर विद गेट इट ट्रीटेड सीजन प्रोसेस कट टू साइज सॉलिड गुड विथ गुड वॉल थिकनेस बैम्बू पोल, बहुत ही मुश्किल है मिलना। अनट्रीटेड मिलेगा हर जगह, बट अनट्रीटेड पता है कि लाइक इट कैन नॉट बी यूज फॉर एनी एप्लीकेशन बिकॉज ऑफ बोरर अटैक। सो यानी कि एक जो आपने कोई भी किसी ने भी 60-70-80 रुपए में खरीदा, वो कम से कम उसको 300-400 रुपए में बेच सकता है विद मिनिमम वैल्यू एडिशन। आपका शायद 50-60 रुपए और डबल खर्चा हो जाएगा आपका प्रोसेसिंग का, बट स्टिल फॉर दैट स्टार्टअप और एंटरप्राइज देर इज एटलीस्ट 100% मार्जिन। और ये सब लोग नहीं कर सकते हैं, काफी कम लोग कर सकते हैं, क्योंकि आपको फॉरेस्ट से पता होना चाहिए, तो सबको वो समझ होता नहीं है, तो विद एक्सपीरियंस ओनली समझ में आता है। सो एनीबडी हु वांट्स टू स्टार्ट एन एंटरप्राइज और सजेस्ट एन एंटरप्राइज समवेयर, तो ये काफी अच्छा है, एटलीस्ट स्पेशली मेट्रोस में तो बहुत ही अच्छा ये बिजनेस मॉडल होता है स्टार्टअप्स के लिए।
So, yeah, I'll stop here for some time and I'll take some questions. If there's any questions, please leave in the chat box or you can ask also. Questions, please, or I don't seem to, there seems to be no questions, so we I'll just proceed a little bit further. Means other questions where it will be easy actually to steer the conversation. Otherwise, I'll be talking something which doesn't have much of a value addition to anybody. Anybody, any questions, please? Okay, fair enough. So I'll share some more details on this particular topic of startups on bamboo poles. So I'll give you one more example. So यहाँ पे एक बहुत बड़ा सॉफ्टवेयर, व्हाट्स द डिफरेंस कंस्ट्रक्टिंग हाउस विद बैम्बू इंस्टेड ऑफ सीमेंट, कंस्ट्रक्टिंग हाउस बैम्बू. ओके, the difference of constructing a house with bamboo and cement is bamboo construction requires lot of planning expertise and expert labor, whereas जब आप सीमेंट का घर बना रहे हैं, जब भी आप सीमेंट का घर बनाते हैं, आपको रोड पे भी मेस्त्री मिल जाएगा, आपके गली के नुक्कड़ में मिल जाएगा. यानी कि एक मेसन और लेबर कोई बड़ी बात नहीं है वो, बट आपको बैम्बू आर्टिजन जो घर बना सकता है, आपके शहर में मिलना आसान नहीं है. वो इट्स वेरी डिफिकल्ट. तो वो सबसे बड़ा डिफरेंस होता है. दूसरा, स्ट्रक्चरल बैम्बू घर बनाने के लिए बैम्बू रोड पे नहीं मिलता है, वेरा सीमेंट आपको किसी भी दुकान में मिल जाएगा. तो वो दूसरा है. तीसरा, जो आर्टिजन जो बैम्बू के बारे में भी जानता है, जो फर्नीचर बनाता है, वो घर नहीं बना पाएगा. तो आपको ऐसा आर्टिजन चाहिए जो घर बनाना जानता है, यानी कि हाईली टेक्निकल है, लोड बेयरिंग होता है, ज्वाइनरीज होते हैं इसमें. सो एंड कॉस्ट, अब देखिए, अब अगर आप एक सीमेंट का घर बना रहे हैं या दीवार बना रहे हैं, बहुत जल्दी हो जाता है, इट इज नॉट स्लो. बट वेयर एज बैम्बू कंस्ट्रक्शन इज अ स्लो प्रोसेस, बिकॉज यू आर डीलिंग विद समथिंग विच इज राउंड. वो फ्लैट नहीं होता ना, राउंड होता है. इसके मशीन्स अलग होते हैं, इसकी कारीगरी अलग होती है, तो उसकी वजह से खर्चा भी बहुत होता है इसका. सो एक्सपर्टीज चाहिए होता है और मटेरियल आपको नहीं मिलेगा. दैट्स द बिगेस्ट प्रॉब्लम इन बैम्बू कंस्ट्रक्शन. इसीलिए मैं बोल रहा था, अगर कोई बैम्बू तो आपका सप्लायर मिल जाए आपके शहर में, तो पहला कम से कम पड़ाव हम लोग क्रॉस कर जाएंगे. चलो बैम्बू तो मिल रहा है, और नहीं तो किसी को बैम्बू का घर बनाना है, उसको सबसे पहले ढूंढना पड़ेगा बैम्बू कहाँ मिलेगा मुझे, कि ट्रीटेड है नहीं है, अनट्रीटेड है क्या, और वॉल थिकनेस है, फटेगा तो नहीं, फट गया तो मेरे को क्या करना है. सो इट्स हाईली डोमेन स्पेसिफिक, दैट्स द बिगेस्ट प्रॉब्लम. एंड कॉस्ट, यानी कि आपको सीमेंट का घर सस्ता पड़ेगा, वेयर एज बैम्बू कंस्ट्रक्शन आपको महंगा पड़ेगा. तो अगर तो वो कंपैरेटिव कॉस्ट या तो बराबर होगा या तो ज्यादा होगा, सस्ता तो फॉर श्योर नहीं होगा. व्हाट इज द कॉस्ट ऑफ ट्रीटमेंट प्लांट? ओके, देखिए, देर आर टू काइंड्स ऑफ ट्रीटमेंट प्लांट. देर आर मल्टीपल वेज टू ट्रीट बैम्बू. आई विल कम टू द सीजनिंग. आपका मल्टीपल ट्रीटमेंट मेथड्स होते हैं. एक होता है वेरी सिंपल मॉडल, जो शायद आप 50,000 में एक पानी का टैंक बना लिया, तो उसमें आपने बैम्बू पोल्स डाल दिए, वो 15 फीट का टैंक हो गया, 15x15 या 15x20, डिपेंडिंग ऑन हाउ मेनी पोल्स यू वांट टू ट्रीट. आपने एक टैंक बना दिया, टंकी बना दिया, उसमें पानी डाल दिया, केमिकल डाल दिया उसमें, और बस उसको आप हफ्ता 10 दिन 15 दिन एज पर योर केमिकल कॉम्पोजिशन यू सोक आफ्टर ड्रिलिंग एंड दैट्स ऑल, योर टैंक इज रेडी. तो इट कैन बी वेरी लेस इन कॉस्ट. सेकेंड मॉडल इज मैकेनाइज ट्रीटमेंट प्लांट. मैकेनाइज ट्रीटमेंट प्लांट में भी कैसा होता है, जो आप का वो होता है व्हाट यू कॉल इट, ड्रम होता है, और जो टैंक होता है, आप उसमें कितने पोल्स लगाना चाहते हैं उसके हिसाब से आपको कस्टमाइज करके देंगे. सो दैट कैन स्टार्ट फ्रॉम 40 लाख ऑनवर्ड्स. अगर कभी आपको 500 पोल चाहिए एक सिंगल शॉट में 4 घंटे के टाइम पे, उसका एक कॉस्ट होगा. अगर आपको 200 पोल ट्रीट करने का टैंक चाहिए, वो होगा. सो डिपेंडिंग ऑन दैट द कॉस्ट, बट यू कैन टेक हाफ सी आर मिनिमम. आपको हाफ सी आर तो कॉस्ट पड़ जाएगा उसका, 19-20. That will be the cost. So you can only go for a mechanized treatment plant if your business model is very strong. क्योंकि देखिए, आप 4-6 घंटे में अगर 500 पोल ट्रीट कर पा रहे हैं, यानी कि दिन में आप 1,000 पोल ट्रीट कर रहे हैं,
महीने में 1000 × 30, तो साल में कितना, यानी कि आपको उतना मार्केट भी होना चाहिए, वरना आपका जो आधा करोड़ का इन्वेस्टमेंट है वो रिकवर नहीं होगा आपका। अगर पता चला आप महीने में सिर्फ 1000 पोल बेच रहे हैं पर दिन में ट्रीटिंग कैपेसिटी 1000 है, सो इट डजंट वर्क फॉर यू बेसिकली। तो योर मार्केट विल डिफाइन, इट्स बेटर योर मार्केट डिफाइंस योर कॉस्ट ऑफ टैंक। अगर आपको लग रहा है मेरा तो सेल ही 500,000 पोल का है महीने में, तो मैं आधा करोड़ क्यों खर्चूंगा? सो दिस इज हाउ। दूसरा, शायद आपको ट्रीटमेंट प्लांट लगाने की जरूरत ही ना पड़े अगर आपका एज ए फार्म में से कोई सप्लायर है जो विलिंग है कि मैं ट्रीटेड पोल सप्लाई कर दूंगा। मैकेनाइज्ड ट्रीटमेंट इज डिफरेंट, यस सर, मैकेनाइज्ड ट्रीटमेंट इज डिफरेंट फ्रॉम मैनुअल ट्रीटमेंट। मैकेनाइज ट्रीटमेंट इज मच इफेक्टिव बिकॉज वो प्रेशर ट्रीटमेंट होता है। वो देखिए, मैनुअल ट्रीटमेंट में आपको मेन प्रॉब्लम क्या होता है, हमने काफ़ी किया था मैनुअल ट्रीटमेंट, तो उसमें आपको एक एक पोल को ड्रिल करना पड़ता है, पानी में सोक करना पड़ता है, उसके ऊपर पत्थर या ईंट से भार लगाना पड़ता है, क्योंकि नहीं तो पोल ऊपर आ जाता है। और ज़रूरी नहीं है कि सारे इंटरनोड्स में केमिकल का पानी बराबर घुसा हो, कहीं जगह घुस जाता है पानी, कहीं जगह नहीं घुसता है पानी। और इट्स लाइक कितना ज़्यादा एक्सपर्टीज चाहिए उसमें, तो बहुत यू नो स्ट्रेन्यूअस है वो काम। 2-4 दिन में पानी सोक कर लेता है बैम्बू, फिर आपको पानी ऐड करना पड़ता है, फिर केमिकल ऐड करना पड़ता है, और लास्ट में भी जब आप निकालते हो आपका कोई गारंटी नहीं है कि सब ट्रीट हो चुका है, शायद 10-15 पोल अनट्रीटेड ही रह जाएंगे उसमें। तो फॉर कमर्शियल बिजनेस एंड फॉर कंस्ट्रक्शन और फर्नीचर मेकिंग एंड ऑल, it is advisable you have a mechanized treatment, or else you depend on somebody who is an expert in manual treatment. काफी लोग हैं जो पानी देख के बता सकते हैं कितना केमिकल है इसमें, बट वो एक्सपर्टीज सबको होता भी नहीं है। सो वेयर ऑल पॉसिबल बेटर यू गो फॉर इट, वेयर इट्स नॉट पॉसिबल यू हैव टू टेक अ चांस विद द मैनुअल ट्रीटमेंट ऑल्सो। ओके, स्टैंडर्डाइज्ड मेथड ऑफ सीजनिंग ऑफ बैम्बू पोल्स। देखिए, सीजनिंग ऑफ बैम्बू पोल्स देर इज नो स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट, क्योंकि डिपेंड्स ऑन द मेच्योरिटी ऑफ द बैम्बू पोल एंड व्हेन इट हैज बीन यू नो हार्वेस्टेड, उन दोनों पे भी डिपेंड करता है। बट मोस्टली बाय एंड लार्ज आपका सीजनिंग, मेन सीजनिंग प्रोसेस इज यू रिमूव द मॉइस्चर फ्रॉम द बैम्बू पोल। द फर्स्ट इज यू रिमूव द मॉइस्चर। तो a few places what they do is they vertically stack the bamboo poles on the first day after removal of from the water tank, so that water drains out. So but generally our learning has been we would prefer at least 6 months of seasoning. There are some stories in Japan where they season it for 4 years also, but kam se kam 6 mahina is something minimum process for 6 months. Of course agar maturity zyada hai to 6 mahine ki bhi zarurat nahi hai. It depends on the maturity of the bamboo pole also. So yes, so these are some basic one more thing is what we would suggest anybody is work with bamboo poles which has good wall thickness. Achha wall thickness ho uska, मीन्स आपका डायमीटर कम भी होगा चलेगा, बट वॉल थिकनेस अच्छा हुआ तो स्प्लिटिंग के चांसेस कम होंगे आपके। और कट टू लेंथ, अगर आपका आपका रिक्वायरमेंट 10 फीट है पर आपको पता चल रहा है कि ये बैम्बू पोल मुझे 8 फीट ही सीधा आता है, तो बेटर यू टेक 8 फीट ओनली। अब डिजाइन चेंजेस कर लीजिए, क्योंकि 10 फीट मंगा के 2 फीट काट के 2 फीट फेंक के कोई फायदा नहीं है उसका, मीन्स इज नो पॉइंट। आपका लॉजिस्टिक्स कॉस्ट, और इसमें सबसे जरूरी होता है कि कॉस्टिंग समझें। कॉस्टिंग समझना बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट होता है इसमें। तो जब आप सीधा मंगाएंगे, सीधा पोल कट टू साइज मंगाएंगे, तो कॉस्टिंग यूनिट इकोनॉमिक समझने में बहुत मदद हो जाएगा। आपको पता चला आपने 12-13-14 फीट का मंगाया है, 3-4 फीट बाहर फेंक दिया है, और ये 3-4 फीट के बेंड पोल की वजह से कितने स्ट्रेट पोल्स गाड़ी में नहीं आए, कभी नहीं समझ पाएंगे। कोई भी और आ गए होते मुझे तो बेकार में 100 पोल कम आए। सो दिस इज, दीज आर द चैलेंजेस फॉर अ स्टार्टअप। बेस्ट इज दे प्ले विथ स्ट्रेट्स ओनली। तो 4-5 बार
समझेंगे तो समझ आ जाएगा, जो भी फार्मर होगा जो भी भेज रहा होगा वही बता देगा कि आप 12 लो, 8 लो, 10 लो, इससे ज्यादा मत लो. तो दैट इज एडवाइस विच आई वुड गिव, बिकॉज आफ्टर दिस ऑल्सो यू विल हैव चैलेंजेस ऑफ बेंड्स एंड क्रैक्स. So in India nowadays, I'm not because I work with very few suppliers for a particular species. So to my knowledge, Assam mein hai, Tripura mein hai, MP mein I heard hai, Goa mein hai, Nagpur mein hai. There are certain places where there are mechanized treatment plants. So just getting in touch with them would be sufficient. What is the best time month for bamboo harvest? Best time, sir, actually ये mature, हम तो हमारे farmer तो maturity के हिसाब से काटते हैं. So this is something harvesting process. No, I am not an expert on the harvesting because I have experts with me who give me harvested poles. So I depend on their knowledge basically. So what time they harvest, we have never asked basically. हम वही बोलते हैं, हमें matured poles चाहिए जो 4 साल पुराना हो. कि हमारे एक्सपीरियंस हमारे काम के लिए 4 साल 4 years प्लस बैम्बू ओनली वी नीड. तो वी नीड सॉलिड पोल बट मिनिमम टाइमिंग ऑफ हार्वेस्ट हमने भी कोई पूछा नहीं है. पहले या समबडी कल बात कर रहा था ना उधर सर, कैन समबडी रिड्यूस म्यूट. या थैंक यू. Dr. Sudhir, your phone is mic is on. Can you please mute your mic? Okay. So, which species is stronger, and what are the differences between species? Sir, I'm sharing a link because it's a very wide subject. I'm sharing a link. So there you can find a detailed presentation on species, but yes, in terms of usage and strength, the family Dendrocalamus and Bambusa and Dendrocalamus, is family ke species are supposed to be stronger and structural. Because I work in structures, so main to inse kaam karta hu, but agar aapko basket banana hai to ye species kaam nahi aayega. सो बट कंस्ट्रक्शन के लिए इसमें से सबसे ज्यादा जिस रीजन में मैं रहता हूँ और मोस्ट ऑफ द इंडिया हैज डेंड्रोकैलामस स्ट्रिक्टस. सो मेजर एकरेज हमको स्ट्रिक्टस का मिलेगा, वही सबसे ज्यादा यूज होता है. उसका डायमीटर जनरली स्मॉल होता है, 2.5 मैक्सिमम इज 2.5, सो मिनिमम इज 1 to 2.5 के बीच में आपको उसका मिलता है. दूसरा बैम्बूसा से बैम्बूसा बालकोवा, विच वी ऑल नो इज अ नेटिव ऑफ नॉर्थ ईस्ट, इट इज अवेलेबल. उसका अलग नाम अरुंडनेशिया है, इट्स अ डिफरेंट नेम इज अरुंडनेशिया. एंड बैम्बूसा बैम्बूस लाइक मीन्स बाय एंड लार्ज देयर इज स्लाइट डिफरेंस. थॉर्नी होता है, इफ आई से अरुंडनेशिया वो थॉर्नी रहता है और सॉलिड रहता है. सो बैम्बूसा बैम्बूस इज नॉट थॉर्नी बट इज सॉलिड, इट्स मोस्टली अवेलेबल नॉर्थ ईस्ट एंड इन सम प्लेसेस ऑफ गुड बैम्बू पोल्स आर अवेलेबल झारखंड ऑल्सो. अगर आपका टेम्परेचर कम है तो डायमीटर ज्यादा आता है, टेम्परेचर ज्यादा है तो डायमीटर कम आता है. दैट्स वॉट वी हैव लर्नड, वी हैव अंडरस्टूड. सो एनी फैमिली ऑफ बैम्बूसा एंड डेंड्रोकैलामस इज गुड फॉर यूर सेलिंग पर्पज, फॉर यूर फर्नीचर पर्पज. सो और आपके पास अगर ट्रीटेड पोल्स रेडीमेड मिलते हैं, यू कैन स्टार्ट अ फर्नीचर बिजनेस ऑल्सो. Because कम से कम पोल तो रेडी है आपके पास. दूसरा है, इफ somebody wants to work, you know, any of your startups or you want to ask any startups to work in bamboo, तो अभी हम लोग कट टू साइज पोल्स की बात कर रहे हैं. आप कट टू साइज फर्नीचर पोल्स पे भी काम कर सकते हो, यानी कि फर्नीचर आप स्टैंडर्डाइज कर सकते हो अपने फार्मर के साथ, आपके सप्लायर के साथ, कि ये मेरा फर्नीचर डिजाइन है, आप इस डिजाइन का पोल मुझे कट टू साइज आप शिप कर दो मुझे बस. तो यानी कि आपके एक छोटे से पैकेट में कम से कम 5-8 फर्नीचर का सेट्स आ जाएगा, यानी कि सारा कटा हुआ होगा आपके पास, आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ नेल करके आपको उसको फिनिशिंग करना है.
सो वी कॉल इट कट टू साइज फर्नीचर पोल्स. दूसरा होता है कट टू साइज गजीबो पोल्स, यानी कि आजकल छतों पे गार्डन्स में गजीबो बनाने का काफी फैशन है, तो आपको तब उसमें 15 फीट 18 फीट पोल मंगाने की जरूरत नहीं है. अगर आपने गजीबो का डिजाइन स्टैंडर्डाइज कर लिया है, अब अपने साइज आपके सब सप्लायर को बोल सकते हो गजीबो के पोल्स ये डिजाइन है इसके हिसाब से. तो थोड़ा आप दोनों को इंटीग्रेट करना पड़ेगा काम साथ में, सो दैट आफ्टर 3-4 times व्हाट यू गेट इज ओनली गजीबो पोल्स, यानी कि अननेसेसरी आपका माल बेंड हुआ फेंका हुआ ये सब नहीं आएगा आपके पास. तो दीज आर ऑल वेरियस परमिटेशन कॉम्बिनेशन ऑफ हैविंग स्टार्टअप्स यू नो एंटरिंग इन टू दिस सेक्टर. अदरवाइज किसी स्टार्टअप को बोलेंगे आप जंगल जाके बैम्बू लाओ तो इट्स गोइंग टू बी वेरी वेरी डिफिकल्ट फॉर देम. सो एस्पेशली इफ यू हैव एक्सेस टू डिसीजन मेकर्स इन योर रेस्पेक्टिव स्टेट और यू हैव एन अथॉरिटी टू टेक अ डिसीजन. वी हैव बीन फाइटिंग हार्ड इन हैदराबाद टू एस्टैब्लिश अ ट्रीटेड बैम्बू पोल्स डिपो बाय द गवर्नमेंट. सो ट्रीटेड बैम्बू पोल्स डिपो वेर यू नो 5-6 ट्रक फुल्ली ट्रीटेड एक ही बार स्टॉक किए जाएंगे. देखिए स्टील हर जगह मिलता है, सीमेंट हर जगह मिलता है, पर बैम्बू नहीं मिलता है कहीं पे भी, ट्रीटेड बैम्बू कहीं नहीं मिलता है. तो कहीं पे अगर स्टेट इंटरवीन करता है तो जैसे ही लोगों को पता चलेगा कि ट्रीटेड बैम्बू है लोग इस्तेमाल करना लगेंगे. वरना अभी क्या हो रहा है एस्पेशली पीपल हु डोंट हैव एन आइडिया दैट अनट्रीटेड बैम्बू शुड नॉट बी यूज्ड, दे बाई दे गो टू द लोकल मार्केट दे बाई वॉट एवर बैम्बू इज गिवन टू देम दे यूज इन बिग बिग प्रोजेक्ट्स और 2 महीने बाद पता चलता है उसमें से बोरर निकल रहा है, वो स्टैंडर्डाइज मार्क कर देते हैं बैम्बू खराब है फिर से बैम्बू यूज मत करो. सो देखिए मींस उसको पता नहीं है उसने यूज किया पर अपनी गलती नहीं है, गलती बैम्बू की है कि उसमें से बोरर आ रहा है. सो इसकी वजह से पूरा बैम्बू बदनाम होता है. तो मेकिंग यू नो एजुकेटिंग द मासेस दैट यू नो व्हाट इज द पैटर्न ऑफ यूजिंग बैम्बू एंड दिस बैम्बू इज अवेलेबल हियर दीज आर द स्पीशीज ये मत यूज करिए ये करिए. सो दिस शुड बी टेकन अपॉन अ लार्जर स्केल अदरवाइज बैम्बू एज अ रॉ मटेरियल और अ बिल्डिंग मटेरियल गेट्स अ बैड नेम. सो वो नहीं होना चाहिए. और दूसरा अगर किसी को चाहिए और अगर उसको 2 महीने लगता है उसको इंटरेस्ट नहीं रहेगा, मीन्स कोई भी प्रोजेक्ट 2-3 महीने के लिए वेट नहीं होगा कभी भी. सो वी हैव बीन रिक्वेस्टिंग डिसीजन मेकर्स प्लीज मेक इट अवेलेबल अक्रॉस द शेल्फ. So that is not happening. So there are few startups who have started this work. Mr. Arjun, you will be, yes sir, you will be able to distinguish, but you need little expertise in distinguishing. So immediately it's very difficult, just like any other subject, pehle din nahi hoga. So with course of time, you will understand for sure. You will understand with course of time. When we started, we had no idea. आज तो हम लोग पकड़ के भी बता सकते हैं क्योंकि ऑलमोस्ट 15-16 साल हो रहे हैं. पहले तो हमें भी नहीं समझ आता था कि मेच्योर इमेच्योर क्या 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 डिफरेंस है. सो यू नीड सम एक्सपीरियंस इन दैट. एंड बेस्ट इज इफ यू आर वर्किंग इन बैम्बू और इफ यू वॉन्ट एनीबडी टू वर्क इन बैम्बू, कम से कम आपके टीम में 1-2 जने ऐसे लोग होने चाहिए जो बैम्बू को काफी अच्छी तरीके से जानते हैं. क्योंकि देखिए जब 15-16 साल पहले मैंने शुरू किया था, मैंने इंश्योर किया था कि मैं उनके साथ काम करूं जो बहुत कुछ जानते हैं. तो फार्मर्स थे, आर्टिजन्स थे जो मेरे उस टाइम पे 10-10 साल का एक्सपीरियंस रखते थे, तो उनसे मैंने सीखा है. तो आज मैं दूसरों को सिखा पाता हूं. सो हैव समबडी इन योर टीम हुज फ्रॉम द ग्राउंड, आइदर अ फार्मर और एन आर्टिजन. फ्रॉम द ग्राउंड इज वेरी इंपॉर्टेंट. और ये लाइन ऐसा है कि क्लासरूम में बैठ के ये एक दूसरे को नहीं समझा सकते. बैम्बू इज मोर एक्सपीरियंशियल काइंड ऑफ ए लर्निंग. अब देखिए मेरा एक्सपीरियंस बैम्बू के साथ बहुत और है और मेरा कोफाउंडर है उनके बहुत अलग हैं एक्सपीरियंसेस, क्योंकि दोनों अलग अलग तरीके से काम किया हमने. और मेरे कुछ दोस्त हैं उनके बहुत ही अलग हैं. तो आज भी जब हम लोग बात करते हैं एक दूसरे से बहुत कुछ नया चीज सीखने को मिलता है डिस्पाइट 15-16 ईयर्स. सो यानी कि एक्सपीरियंस बेस्ड है कि देखिए मैंने वहां पे कील मारा टूट गया, अरे तुमने वहां पे कील मारा क्यों नहीं, बैम्बू टूटा क्यों नहीं, तो बोलते हैं मैंने कील उल्टा करके मारा था इसलिए नहीं टूटा. और बैम्बू का ज्वाइनरी क्यों नहीं निकला, क्योंकि कील को भिगा के मारा पानी में ताकि जंग पकड़ ले कील को. दीज आर समथिंग वी लर्न डेली, कौन सा स्क्रू लगाना है कौन सा कील लगाना है. तो हैव समबडी हूज एक्सपीरियंस व्हेन यू स्टार्ट योर जर्नी इन बैम्बू, दैट विल बी वेरी हेल्पफुल. इट विल कट आउट कट शॉर्ट योर टाइम अ लिटिल. सो एनी अदर क्वेश्चंस प्लीज.
which bamboo species is lightweight and good strength? Okay, I have worked with a species called oliveri. It is a native of Tripura. You get in western Tripura. In local language, it's called kanakkai. It is extremely lightweight. It has good solid strength. So strength again depends. आप कहाँ पे use कर रहे हो? आप column शायद नहीं use कर सकते column में. आप definitely purlin में use कर सकते हो. Furniture में use किया जाता है. काफी heavy furniture बनता है उससे. और इतना flexible है कि वो आप उसको circle कर सकते हो. आप उसका ball बना सकते हो. अगर obviously काफी अच्छा skill होना चाहिए हाथ में. So oliveri is something a very good species. And it is straight. The tapering is less. I won't straight, but compared to strictus and stocksai, it is straight. Tapering is very less. So that can be used. And one more thing about working with bamboo poles is you should be very good at your operations and logistics. Tulda, yes, I have not worked. My friends have worked. As I said, my working, because I work in housing, we have certain species with which we work. And mere region mein tulda milta nahi hai mujhe, jahan pe main kaam karta hu. So I've never worked with tulda. And one more thing about bamboo poles is your logistics and operations. So dekhiye, agar aap Tripura se manga rahe hain ek truckload, आपका कम से कम 2 लाख रुपए का भाड़ा पड़ेगा. कम से कम 2 लाख रुपए का. तो दूसरा, जब तक गाड़ी भरेगी नहीं, जो भेजने वाला भी बता नहीं पाएगा कि कितने पोल्स आने वाले हैं उसमें. 500, 600, 800, 1000 नहीं बता सकता कोई भी, क्योंकि डायमीटर वेरी करता रहता है, लेंथ भी वेरी करता रहता है, क्योंकि आपको पहले ही आपने उससे बोला कट टू साइज भेजने के लिए. तो ये थोड़ा, जब तक गाड़ी आपके पास उतरती नहीं, आप यूनिट कॉस्टिंग नहीं बना पाओगे. गाड़ी का भाड़ा पता चलता है, पर गाड़ी के अंदर कितना माल जा रहा है एक अंदाजा हो सकता है बस, 100% नहीं. पर वो ही स्टील के साथ नहीं होगा. 100 पीस का स्टील मतलब 100 पीस का स्टील. और कोई भी बता सकता है एक गाड़ी में कितने स्टील आने वाले हैं, पर यहाँ नहीं होता ऐसा, बिकॉज योर डायमीटर्स आर चेंजिंग. अगर आप उसको बोलोगे मेरे को सिर्फ 500 पोल भेजो, वो 500 लोड होने के बाद पता चल जाएगा इसमें और 300 आ सकते थे और या 200 आ सकते थे. वो क्या बोलेगा, आपने मुझे 500 बोला, जब आप गाड़ी खोलोगे आपको पता चला कि वही 2 लाख रुपए आपने सिर्फ 500 के दिए, क्योंकि 2 लाख तो आपका स्टैंडर्ड ही है. दैट्स नॉट गोइंग टू चेंज. दैट्स नॉट ए वेरिएबल कॉस्ट, दैट्स ए फिक्स्ड कॉस्ट. बट इफ यू हैव एडेड अनदर 200 पोल्स, पर यूनिट कॉस्ट वुड हैव यू नो कम डाउन अ लिटिल. सो जब हम मंगाते हैं, हम बोलते हैं गाड़ी भर लो, ये लो 1.5 लाख रुपए, जिस दिन गाड़ी चलेगा तब बोल दो, ज्यादा डालना है तो और डाल देंगे. तो वो रिस्क लेना पड़ता है. और दूसरा रिस्क होता है, मोस्टली रिस्क क्या होता है, आपने सब कुछ चला गया, आपने गाड़ी खोला, आपको पता चला कि मोर देन 50% सप्लायर ने यूजलेस पोल्स भेजे हैं, किसी कोई काम नहीं, यानी कि यू हैव बीन चीटेड. एंड दिस हैपेंस क्वाइट अ लॉट व्हेन योर सप्लायर इज नॉट, यू डोंट हैव अ पर्सनल रिलेशन विद योर सप्लायर. एंड आप गाड़ी त्रिपुरा वापस भेज भी नहीं सकते, फिर 2 लाख रुपए में भेजना पड़ेगा. तो द पर्सन रिसीविंग द डिलीवरी शुड नो व्हाट टू डू इफ 50 or 40% ऑफ योर मटेरियल इज गोइंग रॉन्ग. यानी कि वो पहले ही, जितना भी रिलायबल सप्लायर हो, वो भी बोलेगा मेरे पास था नहीं, मैं क्या करता, मुझे तो गाड़ी भरना था मेरे को. अगर मैं गाड़ी खाली छोड़ता तो आपका भाड़ा ज्यादा हो जाता, पर यूनिट कॉस्ट वुड हैव नॉट वर्कड आउट फॉर यू. और जो, पर आपका जो बायर होगा वो बोलेगा मुझे सीधा पोल चाहिए, पर आपके पास जो मिला वो बेंड पोल आया है, बिकॉज यू हैव टू टेक केयर ऑफ योर मार्केट. सो इट्स एक्सट्रीमली कॉम्प्लेक्स टू फॉर्म अ बिजनेस मॉडल इन बैम्बू पर से. सो वन हैज टू लर्न हाउ टू हैंडल दीज चैलेंजेस ऑफ मनी, ऑपरेशंस, लॉजिस्टिक्स, बैड पोल, बेंड पोल्स. यू नीड टू फिगर आउट. For that, your artisan team has to be strong to help you out, because you have received 40% useless stock. So, क्योंकि एक total bent pole से आप furniture तो नहीं बना सकते ना, furniture के तो सीधा pole चाहिए होता है. Even for structures, you need straight poles, but you have received some 100-200 bent poles in that. And each pole, if you divide, आपको 600-800 रुपए पड़ गया एक एक pole. So, yeah. So these all something
one has to handle on a day-to-day basis. So any other questions or anything, please, before we discuss more? Any questions? So I don't see any questions. Okay, fine. So I'll give some pointers of where these treated poles are used. Where these treated poles are used. Treated pole ka market aur untreated pole ka market alag hai. Untreated poles ka market bahut bada hai. Kyunki market mein sabko pata hai untreated poles kahan milte hain aur untreated poles har gali ke koi na koi aapko market mein mil jayega. Jo seediyan bech raha hai, shaadi ke mandap bana raha hai, स्केफोल्डिंग के लिए सामान बेच रहा है, उस उनके बारे में लोगों को पता होता है. ट्रीटेड बैम्बू पोल्स कौन बेचता है उसके बारे में पता नहीं होता है लोगों की, जरूरत नहीं होती. ओनली योर हाई एंड इंटीरियर डिजाइनर्स एंड आर्किटेक्ट्स यूज देम. तो वो भी स्टार्टअप है, इसमें उतरना चाहता है, उसको पहला होगा कि वो अपने आप को प्रमोट कैसे करे, कैसे पता है लोगों को कि मेरे पास मिलता है. दूसरा, मार्केट डजंट हैव एन अंडरस्टैंडिंग दैट treated poles and untreated poles, seasoned, unseasoned, matured, unmatured, processed, unprocessed. There is a difference between these two qualities of bamboo poles. But for them, वो बोलेगा जो untreated मुझे 20 रुपए में मिल रहा है, आप 400 में क्यों दे रहे हो आप? So means you have to educate them that why is the difference, what is the difference between structural, non-structural, wall thickness, no wall thickness. So और market ये सब समझने के लिए ready नहीं होता है, except your high-end. For example, I have supplied treated bamboo poles to Infosys, Google, Microsoft, US Embassy, Canadian Embassy, क्योंकि उनके architects समझते हैं और उनके interior designers वो सब समझते हैं कि untreated poles नहीं use करना चाहिए यहाँ पे. But ये कुछ गिने चुने clients होंगे आपके, but 90% of the market सिर्फ untreated poles पे काम करता है. So तो आप stock मंगाएंगे, आपने अगर 2000 pole मंगा के रख लिए तो 2000 पोल बेचना भी मुश्किल हो जाएगा. सो यू नीड टू प्लान, एज आई सेड, यू नीड टू प्लान योर ऑपरेशंस एंड लॉजिस्टिक्स सो दैट यू स्टार्ट स्मॉल, एजुकेट द मार्केट, लेट मार्केट नो समथिंग इज अवेलेबल विथ यू, देन यू स्केल स्टेप बाय स्टेप. और बैम्बू में पर पोल चार्ज नहीं करते, जनरली आरएफटी के हिसाब से. आरएफटी मींस पर रनिंग फीट, इट इज नॉट पर पोल. क्योंकि पर पोल क्यों नहीं होता है, क्योंकि कोई 10 फीट का मांगता है, कोई 8 फीट का, कोई 15 फीट का, और जब फार्म से आता है तो 20 फीट का भी मिल जाता है कभी कभी. सो इट इज रनिंग फीट, इट शुड नेवर बी पर पोल. तो हम भी जब बेचते हैं, खरीदते हैं, हम लोग बोलते हैं आरएफटी रेट क्या है. नेक्स्ट इज व्हेन यू आर गिविंग इट, देयर इज नेक्स्ट लेवल इज यू आर सैंडिंग एंड योर पॉलिशिंग. पूरा हैंड सैंडिंग करना पड़ता है पेपर से. तो उसके बाद मे बी द कस्टमर माइट आस्क यू टू यू नो अप्लाई मेलामाइन कोट और ए पी यू कोट, डिपेंडिंग ऑन वॉट यू आर यूजिंग. इफ इट्स एक्सटर्नल इट्स पी यू कोट, इफ इट्स इंटरनल इट्स ए मेलामाइन और ए टच वुड कोट. उसका कॉस्ट नहीं ऐड करना चाहिए. यू शुड से सैंडिंग एंड पॉलिशिंग इज ऑन यू, और इफ यू वॉन्ट मी टू डू आई विल कोट यू फॉर दैट. बिकॉज ट्रीटमेंट के बाद वो जो पूरा डस्ट वगैरह लगा होता है, that has to be sanded, और वो काफी लंबा काम है. Sanding is a very lengthy process. For a 10 feet pole, to sand a 10 feet pole, two people can maximum sand around 50 poles per day. यानी कि 1% 20-30 poles से ज़्यादा sand नहीं कर सकता है 10 feet का. So if your labor cost is 500 rupees per day, you have to divide it with 30 poles, then you will get a unit cost of sanding which you have to add to the pole. So that is an addition actually. तो ये सब कॉस्ट शीट वो स्टार्टअप को बनाना पड़ेगा. बोलना बहुत इजी है, बिकॉज आई हैव डन एन नंबर ऑफ टाइम्स, आई एम एबल टू यू नो स्पीक इट आउट, बट अंडरस्टैंडिंग द ऑपरेशंस इज लिटिल ट्रिकी. सो मेंटरिंग इज वेरी मच इज रिक्वायर्ड. जो पिछले सेशन में मैंने बोला था, एनीबॉडी एंटरिंग बैम्बू सेक्टर रिक्वायर्स लॉट ऑफ मेंटरिंग, अदरवाइज दे विल फॉल फ्लैट. एंड इट्स मेड मोर ऑपरेशंस व्हिच हैज कम आउट ऑफ फेलियर्स एंड लर्निंग्स. 10 बार फेल होके पैसा गवा के सीखने पे आता है ये सारा, तो बैठे बैठे तो ये भी नहीं आता है. सो नाउडेज ट्रीटमेंट ऑल्सो, देर आर वेरियस टेक्निक्स टू ट्रीट अ पोल, नॉट नेसेसरी दिस, देर आर अदर टेक्निक्स ऑल्सो.
those techniques I'm not good at, because I have simplified my business model where I take ready-made cut to size treated poles, because so that I know what is my unit cost. So we depend on farms basically and support the farms who are involved in the business of supplying treated poles. Yeah, so any other questions, please? So we explained the uses also where you can use. So yeah, where I've shared you the links, there you can see where all in interiors material has gone. So engineering colleges को बहुत चाहिए होता है अपने experiments के लिए. So that is a probable area where some startups can find entry into this market. Any other questions, please? Anything anybody wants to ask? Anything? Please feel free. I'll try to share what best I know. No questions. Fair enough. So, actually, if you ask, it'll help me in directing my conversation because I'm mostly done because it's quite technical. Yeah. So I can share, but it's like. It's more on my learning experiences, which I'm sharing. Nothing else. So what else should I discuss? You can just any pointers, please. Anybody pointing me out? Okay. So just to continue the conversation, I'll share a presentation with you where how we have used treated poles, which we got from the farm and directly used in a structure. Maybe I will share regarding the project applications. Okay. Okay, I can show you one more thing. So this is a very old project, quite old project, but one of the interesting project where the customer never wanted some columns in such a way. So these all treated poles, we got treated poles from Tripura. Because we knew about the drawing, so we described the farm what kind of a treated poles we want. I'll just run you to share some. But the purlines means you would say, if somebody understand purline, it's okay, or else the rafters which are above the structure. Those were got from Nagpur, that we got from Nagpur, because we wanted to nail the roofing sheet. Because we wanted to nail the roofing sheet, we wanted a purlin which doesn't crack under a nail pressure, because we were not screwing it. So two different species treated from two different, and you can see I'm moving my cursor this length. We had specifically got harvested 20 feet length. 17 feet was within the body of the vehicle, 3 feet was outside the body of the vehicle, which the driver said he will manage. At some places where the column was short, you can see the cursor here, we had raised it with a cement platform, ensuring all are of the same height. So pole end design is little bit thoda samajhna hoga. Aur jo cracking ki baat kar raha hu main, aap thoda cursor dekh lijiye yahan pe. This is a split of a crack. Means हर जगह दिखेगा आपको. इसको बाद में arrest तो किया गया था. So this cannot, I cannot avoid this. This is how the nature is basically. This after your. So यहाँ पे आप देख सकते हैं black, आपको black दिख रहा होगा. बाद में ये सारा black किया गया था because this portion is exposed to sun and इस पे तार लगाया गया था. नहीं तो कस्टमर ओके डिफरेंस ऑलमोस्ट आई थिंक 8-9 साल
अभी भी स्टेबल स्ट्रक्चर को कुछ नहीं हुआ है. तो ये सॉलिड पर दिस normally it is your design which debug. It's not the हमारी पूरी कोशिश रहती है कि जो भी बैम्बू यूज किया गया है वो सन और रेन को एक्सपोज ना हो. एज वी नो वुड व्हेन एक्सपोज टू सन एंड रेन हैज अ वेदरिंग इफेक्ट. सो वी अवॉइड दैट बेसिकली. सो या दिस इज वन. एंड एनी क्वेश्चंस प्लीज. एनी क्वेश्चंस एनीथिंग प्लीज. I'll share. Okay, I'll share. Just looking for the file. Let's share it. Yeah, so I'll just share one more presentation with you just to give an idea about the importance of using treated poles. So this was the project basically done for Google. We did multiple projects in Google. So this they gave it to somebody who used untreated poles, and it was completely with borer, all white ants running all around. So they had to take it up and then call us there. Yeah, so we did the whole work at our work. So this is again a solid pole. This is strictest from the region where I work. This from Telangana. This was, and the larger dia on the border was again Balcova. We had to use solid because it is a nailing format. Every bamboo pole was nailed to other bamboo pole just to ensure it doesn't split. Solid was used, then of course sanded and polished. Yeah, so I'll similar way I'll share one more project which so this is a snug where the same bamboo poles was split. It was split and we added a I don't know what color my people used, and this is how the shade has come. See, this is the same bamboo pole which was slivered, like, yeah, this was done like a mat. So as I said, your team is very important for you. See, this is a color mixing. If I remember, there was some iodine was used. I don't know really. It's a very old project. I don't remember this. So this kind of a project where your client is very prestigious, you cannot use untreated poles because it's a very bad remark and the structure won't last for long. So these are some learnings and experiences, especially I wouldn't say knowledge because bamboo is very vast. To my knowledge, is very difficult to master anything. So these are more based on our learnings and experiences, especially failures, where we have learned what to do and what not to do.
as I mentioned last time also to the audience, I'm still not clear what to do. I'm very much clear what not to do. That much at least we have learned in the last 15, 16 years. Yes, anybody, any question, please? So I think I'm almost done. What are the initial steps you have to take? Official permission in a government body or others to start up. देखिए आजकल स्टार्टअप इंडिया है, आई थिंक दैट शुड बी वन गुड पॉइंट. यू रजिस्टर यूर सेल्फ विद स्टार्टअप इंडिया एंड देर इज 5% GST, सो यू शुड हैव योर GST डेफिनेटली. थर्ड थिंग इज बेस्ट इज यू वर्क विथ योर लोकल फॉरेस्ट डिपार्टमेंट. मीन्स देखिए उनके पास, और आजकल तो काफी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन के पास फंड्स रहते हैं ट्रेनिंग के लिए, वेलफेयर के लिए, बैम्बू के लिए भी शायद मिशन, इतने सारे बैम्बू मिशन है आज सबके पास, अपने अपने फंडिंग तो होंगे. अगर सबसे पहले आप उनका व्यू पॉइंट लें कि वो आपको किस तरीके से मदद कर सकते हैं, तो काफ़ी आपका इन्वेस्टमेंट कम हो जाएगा. अगर कोई डिपार्टमेंट बोलता है ठीक है मैं शेड दे दूंगा आपको, आप उसमें बैम्बू रख लीजिए, कोई बोलता है मैं ट्रीटमेंट टैंक दे दूंगा आपको, तो कोई फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अगर बोलता है मैं सस्ते में आपको रॉ बैम्बू दे दूंगा. सो generally it's best you marry multiple agencies and see where you can fit in. means it's best you give it a try. after trying aapko lagta hai koi organization se koi madad nahi mil raha hai, then you just take a GST number, register your firm, if possible register yourself as a startup with startup india, kyunki startup india ke liye koi bamboo ke liye to separate norms nahi hai. that's all, you just start up after that. तो उसके बाद आपको सोर्स पता करना पड़ेगा, आप कहाँ से बैम्बू मंगाना चाहते हैं, तो बस उसके बाद यू कैन स्टार्ट ऑफ. ज्यादा तो कुछ है नहीं उसमें, इट्स वेरी सिंपल. या एनी अदर क्वेश्चंस एनीबडी प्लीज. सो आई थिंक आई एम ऑलमोस्ट डन, आई एम जस्ट क्लोज टू माय सेशन. दो देयर इज लॉट टू शेयर, आई डोंट हैव एनी क्वेश्चंस, अदरवाइज आई विल बी हैप्पी टू स्पेसिफिकली डायरेक्ट माय कन्वर्सेशन. Oh, yeah. yeah, fair enough. I think I am by and large done, mostly by and large done. So there's not much. If you want me to show any slides, I can show. But yeah, you will be just seeing different designs. उससे ज्यादा कुछ नहीं है. सो एनीबडी इंटरेस्टेड टू गेट इनटू दिस काइंड ऑफ एन एक्टिविटी और वांट टू गाइड एनीबडी टू गेट इनटू दिस काइंड ऑफ एक्टिविटी और एनकरेज एनी स्टार्टअप्स टू मेक एन एंट्री इनटू बैम्बू, सो सीधा घर बनाना या गजीबो बनाना, फर्नीचर बनाना से अच्छा है छोटा छोटा यू नो पोल से शुरू करें. सो एनीबडी वॉन्ट्स एनी कनेक्शन डायरेक्ट इनडायरेक्ट वेयर यू नो दे वॉन्ट टू सोर्स बैम्बू ट्रीटेड बैम्बू पोल्स as per specific application, I'll be more than happy to connect them to the farm where we work. Sarvagya Shukla, how did you proceed in your journey to become an entrepreneur? Okay. So mine has been an extremely challenging journey. Mine has been an extremely challenging journey actually. So, okay, we have some time. I'll do one thing. I'll share a video just to pull out a little bit of more time. I'll share a video. Let me just check the video. So, to give you a glimpse of, okay, please give me a minute. I will. So this was started by me and my better half, my wife. She's the co-founder.
So this is 7-8 minutes video, so I will share as we will close. Let me know if do you want me to share my story or should we close. So depending on that, we will take this. So please, hello. Yeah, do you want me to share? Because we are a group of 30, so I respect everybody's time, so I don't want to waste anybody's 8 minutes on sharing a personal journey of mine. Because hello. Sure. So. जी या सो आई विल जस्ट शेयर
Yeah, that was a little lengthy one. So as I mentioned, it was a little tough because understanding the model was extremely difficult. So now anybody who comes from for Bamboo, we सबसे पहले हम बोलते हैं ऐसे उतर मत जाना जैसे हम उतर गए थे. It's going to be a serious mess actually. क्योंकि हमें किसी चीज का समझ नहीं था तो इतनी गलतियां की इतनी गलतियां की इतनी गलतियां की means we burned close to 70 lakhs and plus because we didn't knew about bamboo. So yeah, तो इसीलिए हम लोग we just make it a point that कि कोई और ऐसी गलती ना करे जो हमने किया है. So इसलिए wherever possible we try to pitch in, you know, sharing our learnings and experiences, you know. मैं बार बार देखिए वही बोलता हूँ क्या करना है मुझे नहीं पता, क्या नहीं करना है सीखा है ये 10-15 सालों में हमने, बिकॉज बहुत ही ज्यादा मुश्किल है ये मॉडल, यू नो इट्स एक्सट्रीमली डिफिकल्ट एंड देयर वाज नोबडी टू टीच अस बेसिकली, देयर वाज नोबडी टू टीच अस बेसिकली. सो एवरीथिंग ट्रायल एंड एरर में गलतियां करके सीखा है. सो या दैट्स हाउ आवर जर्नी हैज बीन एंड यस टुडे यस वी आर क्वाइट रिच विद आवर फेलियर्स एंड लर्निंग्स. So where all possible we try to share, ये करो वो मत करो वो मत करो ये करो. और कोई घुसना भी चाहता है हम वॉर्न करते हैं कि देखो ब्लाइंडली मत घुसना, टेक समबडीज मेंटरिंग और सपोर्ट, अदरवाइज इट विल बिकम डिफिकल्ट फॉर यू टू. या बेस्ट पार्ट इज बहुत कुछ सीखने को भी मिला क्योंकि जितना बैम्बू ने सिखाया और किसी ने नहीं सीखा, क्योंकि हम लोग बैम्बू के बारे में इतना सीख चुके थे, प्लास्टिक एग्री वेस्ट टायर सब कुछ ईजी हो गया. मीन्स Today, bamboo has taught us to work with any material. Literally, आज कोई भी materials हम लोग easily काम कर लेते हैं. So now we are working in building houses with coconut waste. So that we are doing now. So means bamboo में by and large model set है. तो other areas we are trying to improve and share. And bamboo, yes, जब भी ऐसा platform मिलता है, we try to share what we have learned. So that is from my side. Any question, anything, I'll be happy to answer or. Anybody wants to reach out for anything, please feel free. I've shared you my contact details in any theater to that will be shared. Yeah, I think we are done and back to the organizer, please. Yeah. Okay. Dear participants, any other question? Then you can ask. Otherwise, we close this session. Okay, so I think, sir, there is no question. Thank you very much, our expert Prashant Lingam, sir. Your nice presentation and in your story is very inspired to the participants, sir. You can see in the chat box, and after seeing this your story, everyone can inspired with you, sir. And now it's time to close the session, sir. Thank you very much, sir. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you to all participants to joining the session. And we will meet at, dear participants, we will meet at tomorrow at 3 p.m. Thank you, sir. Okay. Thank you very much. Thank you, sir. Thank you very much, sir. Thank you. Thanks a lot. Thank you.